काची में, मतलब काची में बाहर बाहर टमाटर भी महीना 400-500 है। तो गाइस मैं यहाँ पे आया हुआ था वॉकिंग करने के लिए, लेकिन देखिए यहाँ पे कितना भारी भरकम बरसात हो रहा है और मैं बरसात में यहाँ पे फंस गया हूँ, देखिए है ना। और यहाँ से देखिए गेट यहाँ से लॉक है, बट इधर से आना पड़ा क्योंकि टूटा फूटा है। और मैंने पिछले ब्लॉग में आप लोगों को दिखाया हुआ था, देखिए यहाँ पे एक अंकल बैठे हुए हैं भी, और कहाँ देखिए यहाँ पे बैठे हुए हैं ना। और देखिए पूरा भारी भरकम जो है कि बारिश हो रहा है, मैं आप लोगों को हल्का बाहर जाकर भी नहीं दिखा सकता। देखिए यहाँ पे घमासान बारिश हो रहा है, क्या बताओ है दिन पे चल जाएगा। हाँ इनसे पूछ रहे तो बोल रहे हैं पानी जाने दो, देखते हैं पानी वैसे 10-15 मिनट में तो बंद हो जाएगा, वेट करते हैं। फिर आप पहले नौकरी उकरी आए काची में, मतलब काची में बाहर टमाटर भी और काम करेंगे। कौन चीज में आए काची में काम कुल्ली काम। और उसका पहले क्या करते थे, अभी से पहले गाड़ी में थे ना। और कुछ बताइए पुराना जमाना का कुछ। पानी थोड़ा थोड़ा गाइस यहाँ पे देखिए कम हुआ है ना। सैलरी है मतलब दिन घंटा के कि महीना के कहते महीना 400-500 है। दिन के 400-500 होगा, महीना 400-500 की कौन नौकरी है। कितना महीना कितना हुए 500 महीना बोल रहे, महीना 30 दिन। हाँ एक दिन में कितने कमाते हैं। हाँ तू तो हम वही तो पूछ रहे हैं। तब तक आप लोग प्लीज यार वीडियो को लाइक वगैरह कर लो यार, आप लोग लाइक वगैरह भी नहीं करते हो है ना। गाइस ऊपर से मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इस पे तो छत पे पानी हम लोग को जो है पानी से बचाए रखा है, भीगने नहीं दे रहा है। और देखिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ से जो छत है टूटा हुआ है, देखिए पूरा मतलब घमासान बारिश हो रहा है ना। अभी मैं यहाँ पे देखिए बाहर खड़ा हूँ निकल के इस शोरूम से, इसका कैसा हाल है आप लोग देख लो। यहाँ पे है ना पूरा टूटा फूटा है, गेट में लॉक लगा हुआ है। इधर से हम लोग एंटर किए, वहाँ पे देखिए एक अंकल जो है बैठे हुए हैं ना, इधर भी सब कुछ टूटा फूटा है। ऊपर देखिए लगा हुआ है एल्बेस्टर टाइप का टीना वाला। और अभी भी जो है बारिश हो रही है, देखिए मेरे हाथ को अगर आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए अभी भी बारिश हो रही है ना। और मैं आप लोग को बता दूँ कि अभी बारिश हो रही है, देखिए मैं भीग रहा हूँ, आप लोगों को अगर दिख रहा होगा कपड़े पे तो है ना। हाँ 5-10 मिनट वेट कर लेते हैं, तब तक मैं आप लोगों को कुछ दिखा लेता हूँ, क्योंकि बारिश में भीगने का मज़ा ही कुछ अलग है। देखिए यहाँ पे एक कुआं भी है ना, कुआं आप जैसा बोलते हैं ना। देखिए कुआं जो बरसात के मौसम में इसलिए अभी पानी से पूरा भरा हुआ है। और मैं बता दूँ कि देखिए मेरा गाँव उधर, आप लोगों को कुहारा के चलते कुहेसा के चलते नहीं दिख पा रहा होगा है ना। तो मैं नहीं चाह रहा हूँ कि अभी मैं यहाँ से निकल जाऊँ, क्योंकि अगर रास्ते में जाते जाते पानी का दबाव प्रेशर तेज़ हो गया तो पूरा भीगना पड़ेगा। इसलिए 5 मिनट वेट करके जाते हैं, बारिश को पूरी तरह से रुकने देते हैं। और चलिए अंदर चलते हैं और तब तक आप लोगों को दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे अंकल बैठे हुए हैं। क्या ची नाम है आपका, क्या ची संजय, जोर से बोलिए, जोर से सुने। संजय रजक, अच्छा। चेहरे की मुस्कान देखिए गाइस। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही यार। आप लोगों ने जो शुरू में देखा वो बस ऐसे ही मजाक के लिए था।
इसको कोई भी सीरियस मत लीजिएगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।